Mr. Kabir Khan. Warm welcome. Hello. Good evening. Good evening. Thank you for being here. Wow. So the teaser looks amazing. We've been watching it for quite some time now. Thank you. How was your overall experience and what was the response that we'd like to know? I think the teaser was very warmly received. We were very happy with the way it was received. We were very clear that we wanted to set out the world, show the world in which the story is set, show the character that Salman will be portraying in the teaser, so that everybody's clear about the canvas of the film. And that's really worked well for us, because I think people have really reacted very positively to the way Salman is acting and being seen in this teaser. And also the sort of backdrop of this film, the locations and the atmosphere in which the story is set. And there were 1,000 dancers. My God, how did it go? That only Remo can handle. I'm going to ask that question again that. Now. If I get 1,000 extras, I start sweating. I don't know how he handles so many dancers. But that's totally all credit to Remo to be able to handle a song of this scale. We've done it really successfully earlier in Selfie Le Le Re in Bajrangi. So obviously when we had a song of this scale, the natural choice was Remo. And I think he's done it all over again. Lovely. So thank you so much for sharing your thoughts with us. I request you to please stay back here with me. I request everyone there to please switch off your cameras, because something very special is what going to be played here. So I request everyone in the audience to please switch off your cameras. Right? And ab main bulaungi unhe jo hum sabko apne ishaaron pe nachate hain. Ladies and gentlemen, Remo D'Souza. Our very own lyricist, ladies and gentlemen. Mr. Amitabh Bhattacharya. Come on, people. Let's have a huge round of applause. I'd also request Kabir sir to please join me back on stage. I request Mr. Sanujit Bhujbal, Marketing Director, Sony Music India. And Mr. Amar Bhutala, COO, Salman Khan Films, to join us on stage. Very warm welcome to all of you, and thank you so much for joining us here and making it so special for us. Well, I am actually eagerly waiting to ask this question to Remo, sir. So I'm starting with you, sir. How was the overall experience? Because as I asked the same question to Kabir, sir, that there were 1,000 dancers, more than that, actually. And the hook step, we really want to see Remo, sir, doing the hook step. Yeah? Yes or no? So first, we would like to know about it. How was the overall experience? Overall experience बहुत कमाल का था, and of course इसके पहले हम काम कर चुके थे कबीर सर के साथ, सेल्फी में किया था, and जब इस बार भी मुझे फोन आया तो I said ठीक है, मैं सेट पे जाके मिलता हूँ, and when I went on set it was huge. I mean बहुत बड़ा सेट था, and उनका यहाँ पे करना है गाना, I said ये गाना सेलिब्रेशन गाना है तो of course बहुत सारा ये पूरा भरना पड़ेगा, तो बहुत सारे डांसर्स लगेंगे, बहुत सारे जूनियर्स लगेंगे. आई सेड यस, वी हैव टू मेक इट बिग इन दिस थिंग. एंड ब्रीफ दिया, जिस तरीके से ब्रीफ दिया उस तरीके से गाना सेट किया, एंड देन नाउ यू कैन सी इट ऑन स्क्रीन, एंड इट वाज फन डूइंग दिस सॉन्ग. इट वाज अनडाउटेडली फैंटास्टिक, एंड नाउ यस, वी वुड लव टू सी दैट स्टेप वंस. We'll be right back.
All right. Next, we all would want to know from Amitabh and Pritam da. Sir, आपने ये कैसे create किया and while creating the song, what was the experience? Working with Kabir is always fun. I've like always worked with him. So वो एक team बन गया और अमिताभ हमारे साथ Phantom में काम किया और बजरंग भी में किया. So ये गाना बनाने के बाद तो obviously अमिताभ की बापू द हुक साजन डेडियो कैसे तू हुक में आया दैट यू मतलब as usually it happens I write on दादा's tunes तो धुन बदन दी थी एंड ब्रीफ था बेसिकली तो मैं सोचा कि क्या किया जब जिस वक्त की कहानी है सेलिब्रेशन और एंटरटेनमेंट इंफॉर्मेशन का सबसे जो कॉमन जो मीडियम था दैट वाज रेडियो तो एक पब्लिक प्लेस पे अगर सेलिब्रेशन हो रहा है कुछ तो उसमें रेडियो का कनेक्शन है ऑटोमेशन की आज के जमाने भी मतलब रेडियो की खास जगह है मेरी जिंदगी में सो इट वाज क्वाइट अ क्यूट हुक सजन रेडियो बजाइयो जरा एंड कबीर लाइक इट दादा लाइक इट एंड वर्क आई थिंक अभी सब रेडियो स्टेशन को ये कट के गा रहे रेडियो आप लोग आपका जितना मन चाहे आप अपना नाम डाल के बजा सकते हो बजा सकते हो जितना मन चाहे और क्या ये फिल्म वाज बेस्ड इन लाइक अर्ली लाइक इट हैज अ 62 सो इसका ऑर्केस्ट्रेशन में भी आप अगर आप एंड इट इज बेस्ड इन लिटिल ब्रिटिश ईरा दैट कॉलोनियल टाइम तो विद दैट इंडियन वी हैव यूज्ड अकॉर्डियन एंड the kind of orchestration you've done, which reminds you of that era, even the antara, which is not there in the promo, is a very like a very melodious classic type antara. So we have kept that feel all through. Ki ye film ke saath bhi ekdam jaye so that aur aaj ka audience ke saath bhi jaye, aaj bhi sab enjoy kare aur movie ke script ke saath bhi jaye. Right, it's a beautiful song, and Salman is actually looking like a child in the song. You know that innocence exudes, you know, when he dances, when he gives those expressions. All right, so moving on to Sanujit sir, aap batai kaisa experience tha? How was the overall response? See, when we first heard the song, that was our expression, that image of Salman. That was we were completely overjoyed, and the idea of having this entire listening pre-listen setup. Was born from that first listen that we did. It's an incredible experience for us to be one working with Pritam again because right. He's like a man with a Midas touch, Amitabh, and also our first project with Kabir Khan and also with Salman Khan. So it's something really special for Sony Music. True, true. Wow. And Amar sir, the most important thing, on May 16th, this song is going to get launched in Dubai. What would you like to share with us about that? So, this is the first time that you know any film out of India will launch a song outside the country. I think for us it was really important because you know usually when we release a film on Eid, our promotion time is the month of Ramzan, and we unfortunately can't do much there. And that's a market that shows a lot of love for Salman as well. 30-40% of our business in the overseas market comes from the Gulf, and we really wanted to reach out to his fans there. So yeah, this time we're going to go. We all leave in a few days, and we're going to go make a lot of noise there with Salman. And you know, we have our fingers crossed. We hope that audience loves the song as well. Lovely, lovely. And I'm sure that you all must be having a lot of questions. So I would now like to announce an open forum, and you can ask whatever questions you have based on the song and the film to our delegates sitting here. So where do I see the first question coming from? Yeah, Pritam Dada, my question is from you and Remo sir. Also, that when you did selfie, after that, this was a very big one for you. टफ चीज रही होगी कि अब उससे बेहतर हम क्या दे दें तो इसके लिए कितना तैयार थे और रेडियो बजाइयो जरा के लिए किस तरीके से आप दोनों ने कोरियोग्राफ किया और गाना बनाया पहले म्यूजिक बना तो यही बोलेंगे हाँ अभी वो प्रेशर पहले क्या किया वो प्रेशर अगर मैं रखता था तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता मेरे लाइफ में क्योंकि मैं अभी 115 फिल्म कर चुका हूँ और तो मेरा कभी भी कोई भी गाना बनाने के पहले जो मेरे को इंस्पायर करते हुए स्क्रिप्ट और मैं ये हमेशा बोल चुका हूँ आई थिंक एनी म्यूज़िक इज़ अ कोलैबोरेटिव एफर्ट हम अकेला कुछ नहीं कर सकते इट्स द डायरेक्टर एंड द म्यूज़िक डायरेक्टर एंड द लिरिसिस्ट तो इसमें
कबीर के साथ मैं पहले काम कर चुका हूँ और कबीर इज़ वेरी एक्सट्रीमली इंस्टिंक्टिव अबाउट म्यूज़िक को और कबीर बैलेंस करता है कि फिल्म भी बहुत इम्पॉर्टेंट है और गाना आपको सुन के मज़ा भी लगना चाहिए, लेकिन आप हमेशा कबीर का कोई भी अर्लियर फिल्म ले लीजिए, इट इज़ अ इंटीग्रल पार्ट ऑफ द मूवी, ही थिंक्स दैट वे. सो आई हैव ऑल्सो स्टार्टेड थिंकिंग लाइक हिम आफ्टर आई थिंक दिस इज आवर फोर्थ प्रोजेक्ट फ्रॉम न्यूयॉर्क. सो आई न्यू द काइंड ऑफ सॉन्ग विल विच विल फिट इन दिस. इसमें कोई सेल्फी का हैंग ओवर नहीं था कि सेल्फी किया बजरंगी, बिकॉज बजरंगी इज अनदर फिल्म एंड दिस इज अ कम्प्लीटली डिफरेंट काइंड ऑफ मूवी. सो according to the situation, a celebration situation tha, according to the situation, whatever came in my mind, I presented a few tunes to Kabir and he liked, he chose this one. And after that, Amitav iske upar kaam kiya aur he came up with the hooks, Hajan Radio Bajaye Baja Zara. So this is a process how which how any song is made actually. Exactly, I think Pritam Tan is a बोल ही दिया. मुझे इनको स्क्रिप्ट इंस्पायर करती है, मुझे म्यूजिक इंस्पायर करता है. जब मैं कोरियोग्राफ करता हूँ, म्यूजिक से प्रीतम दा ने मुझे इंस्पायर कर दिया. कैरेक्टर के इस गाने में कौन डांस करता है, इट्स नॉट अबाउट सलमान खान डांसिंग बट व्हाट इज ही प्लेइंग इन दैट. सो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि गाना किस पे कोरियोग्राफ करना है, तो वो कैरेक्टर इंस्पायर करता है. एंड आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल कैरेक्टर टू मेक हिम डांस इन द फिल्म. सो कबीर सर, पोस्टर आए फिर टीजर आया, अभी गाना आ रहा है, ट्रेलर का निकालने की तैयारी है वेरी सून. ये एक्चुअली जो पैटर्न है ये हमने बजरंगी में भी फॉलो किया था. पहले टीजर निकाला था, फिर सेल्फी थिएट्रिकली रिलीज किया था और फिर ट्रेलर आए थे. वी फॉलोइंग द सेम पैटर्न नाउ हियर. सो ऑन द 24th वी विल कम आउट विद अ थिएट्रिकल ट्रेलर. मेरा सवाल रेमो सर से गाने में डांस के जो स्टेप्स हैं थोड़े रेट्रो नजर आ रहे हैं, जैसे भगवान दादा का एक दो स्टेप, तो ये इंटेंशनली क्योंकि रेडियो रेट्रो वो जुड़ा हुआ है. बड़ा अजीब हो जाता है अगर मैं आज के स्टेप डाल देता उस पर, क्योंकि इस फिल्म इज अबाउट 62, तो मुझे आई हैड टू स्टिक टू दैट जॉनर. और उस टाइम पे जो चलते थे ज़्यादातर जो भगवान दादा के टाइप के स्टेप्स काफ़ी चलते थे, तो वही दिमाग में रख के उसी तरीके से कोरियोग्राफ किया. आप भगवान दादा के फैन रहे हैं? ऑफ कोर्स, कौन नहीं है उनके डांसिंग में. आई थिंक सबसे पहले अगर हमारे यहाँ के डांसिंग स्टार हैं कोई, तो आई थिंक भगवान दादा हैं, तो ऑफ कोर्स उनका कौन, स्पेशली मैं तो हूँ ही फैन बहुत बड़ा. अच्छा, सलमान खान ने खुद कुछ ऐड किया है इस गाने में, स्टेप्स में? क्योंकि उनके हमेशा स्टेप सिग्नेचर स्टेप्स बन जाते हैं, तो अच्छा ये मुझे पता नहीं, लेकिन नहीं इसमें कुछ ऐड नहीं किया. रेमो जी हाय, दिस इज अंकिता. मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जब भी आप सलमान के साथ सलमान को कोरियोग्राफ करते हैं, लाइक पहले आपने सेल्फी ले रहे में किया है, वो ऐसे स्टेप्स करते हैं कि जो कॉमन पब्लिक कर सकती है, तो आप जब भी सलमान को कोरियोग्राफ करते हैं कौन सी ऐसी चीज़ें आपके माइंड में होती हैं, सो दैट यू नो विच एवरीबडी कैन डू? आई थिंक सलमान सर जो भी स्टेप करते हैं, वो भले मेरे साथ करें या किसी और के साथ करें, वो सिग्नेचर बन ही जाता है कैसे भी, कुछ भी स्टेप दो वो. बट आई मेक श्योर कि वो वैसा स्टेप करें जो डेफिनेटली मैं चाहता हूँ कि सभी लोग डांस करें उनके साथ, जब वो देखें, जब गाना सुने. तो मैं चाहता हूँ कि जब भी वो गाना, ये गाना बजे, तो सबको पता होना चाहिए कि इस पर क्या स्टेप होता है. तो सिंपल होना चाहिए ताकि सभी कर सकें, बच्चे से लेके बड़े लोग, आप लोग भी, जैसे अभी आपने किया एकदम सिंपली. सो या प्रीतम दा, माय क्वेश्चन इज टू यू. We love the song really. Does Arijit have a song in the film? We have just dubbed one song, so we don't even know which what will be the singer thing. So, all right, thank you. One we will come to one song, then this song. ये गाना है कमाल खान और अमित मिश्रा, उस merged voice है, कमाल आर खान नहीं, कमाल खान. मेरा क्वेश्चन कबीर सर से है. हाय, यहाँ पे सोनू. मेरा सबसे पहला क्वेश्चन है कि ट्यूबलाइट चाइना में कब रिलीज़ होगा, उसका कोई रिलीज डेट, और उसके बारे में अगर आप थोड़ा डिटेल दे पाए हमें तो. देखिए, चाइना का सिस्टम ऑफ रिलीज जो है वो अलग सिस्टम है, उनका कोटा सिस्टम है, जिसमें एक साल में सिर्फ 32 फिल्में जो चाइना के बाहर प्रोड्यूस हुई हैं वो रिलीज़ होती हैं. तो आप कोई भी ऐसे
प्रिडिक्ट नहीं कर सकता डेट, वो डिपेंड करता है, वो सबमिट हम करेंगे, वो देखेंगे, अगर वो कोटा में आएगी तब फिर वो नेगोशिएशन होके फिर डेट सेट होती है। और चाइना वर्जन में डब कौन करेगा आपके हिसाब से? चाइना वर्जन तब बनेगा जब पहले वो एक्सेप्ट करें, एक बार वो रिलीज डिस्ट्रीब्यूशन प्लान बन जाएगा फिर ये सब बातें डिटेल्स हम डिस्कस करेंगे। और ऐसी खबरें आ रही है कि जैकी चैन का नाम आ रहा है कि वो डब कर सकते हैं, अगर करें तो बहुत बढ़िया होगा, लेकिन अभी हम वहाँ पहुँचे नहीं है। ओके, थैंक यू सो मच। अमिताभ सर, मुखड़ा और दोनों दो या तीन अंतरे जितने भी होंगे, कोई मुश्किल का सामना करना पड़ा आपको, थोड़ा वो प्रोसेस बताएं आप। मुश्किल सच पूछिए उतना हुआ नहीं, जैसे कि आप पूछ रहे थे कि मतलब कोई इंस्पिरेशन है क्या, मेरे लिए प्राइमरीली हमेशा धुन से आती है, तो दादा की जो ये धुन थी इस पर थाट जल्दी आया, प्लस स्क्रिप्ट में जैसे रिक्वायरमेंट है कि भाई रेडियो वॉज फिटिंग द बेटर, मतलब आप ऐसे सिचुएशन में अगर 62-65 की कहानी है तो आप वहाँ सेल्फी नहीं डाल सकते, आप डीजे वाले बाबू नहीं डाल सकते, तो रेडियो सही बैठ रहा था। एंड अपने आप मतलब जो थॉट्स है वो स्मूथली है, मतलब ज़्यादा जद्दोजहद नहीं करनी पड़ी इस गीत को करने के लिए। रेडियो एक्चुअली काफ़ी इंटेग्रल पार्ट है पूरी स्टोरी टेलिंग का भी, बिकॉज 62 में है, जंग हो रही है, तो रेडियो बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड फॉर इंफॉर्मेशन एंड न्यूज़, तो वो आता जाता रहता है पूरी फिल्म में। कबीर सर, किशन सर, जिस तरह से बाहुबली का कलेक्शन हुआ है तो आपको प्रेशर फील करेगा अभी ट्यूबलाइट्स के लिए? नहीं सर, वैसी जिंदगी में प्रेशर है, बाहुबली का प्रेशर भी ले ले हम तो नहीं। कलेक्शंस ऑनेस्टली कभी हम किसी मतलब एवरीबडी वांट्स अ फिल्म टू डू वेल, हम ये नहीं कह रहे कि हम नहीं चाहते कि हम 200 300 400 करोड़ करें, लेकिन यू कांट मेक अ फिल्म कीपिंग दैट इन माइंड, बिकॉज ऑनेस्टली यू नो जैसे प्रीतम ने भी कहा, अगर वो हम प्रेशर ले लेना तो आई थिंक फिर गलत डिसीजन लेंगे। अगर मैं प्रेशर ले लेता कि एक मेरी जो भी फिल्म पहले हिट हुई है उसी की तरह मैं बनाऊँ, तो हो सकता वही करता रहता, एक्शन फिल्में बनाते रहता, नहीं किया वो, इसलिए बजरंगी पैदा हुई, बजरंगी के बाद कुछ और अलग करने की कोशिश करी, तो अब ये ट्यूबलाइट आ गई है, तो आई थिंक वो प्रेशर नहीं ले रहे हम, अगर हो जाए तो वाह बहुत मजा आएगा, लेकिन उस प्रेशर के साथ हम आगे नहीं बढ़ रहे। We'll take the last two questions. एक और सवाल है सर, सलमान सर प्रेजेंट नहीं है तो क्या कारण है इसका? सलमान अपनी दूसरी फिल्म शूट कर रहे हैं अबू धाबी में, टाइगर जिंदा है, तो इसलिए इस टाइम वो नहीं हो सकते, जब वो बीच में आएंगे तब एक और कुछ इवेंट हम करेंगे। कबीर सर, आपसे मिलना नहीं हो पाया था इस बीच, तो खबरें थी कि ये किसी फिल्म से प्रेरित है या अडैप्ट की गई है, इसमें ये ऑफिशियल अडैप्टेशन है, एक छोटी फिल्म बनाई गई थी कॉल्ड द लिटिल बॉय, तो उसका स्टोरी राइट्स हमने लिए थे, बिकॉज वो कहानी अलग है, वो रिलीजन के बारे में अलग, छोटे बच्चे के बारे में, लेकिन उसका एक सीड ऑफ द आइडिया हमें अच्छा लगा था, तो हमने फिल्म मेकर से पूछा कि हम इसको अडैप्ट करना चाहते हैं हमारे कॉन्टेक्स्ट में, हमारे के हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में, हमारे सिचुएशन में, तो दे एग्रीड, और फिर वहाँ से हमने वो राइट्स लेके फिर हमने स्क्रीन पर डिवेलप किया। गुड इवनिंग सर, आई एम तुषार फ्रॉम रेड एफएम। सर, मूवी में हीरोइन कौन है? मूवी में हीरोइन एक बहुत ही फेमस चाइनीज एक्ट्रेस जूजू उनका नाम है, वो हीरोइन है। ठीक है सर, उनका एक शॉट था इसमें टीजर में। थैंक यू सर। ऑलराइट, थैंक यू वेरी मच, एंड इट्स टाइम फॉर अ फोटो ऑफ नाउ। थैंक यू सो मच, एंड आई वुड लाइक टू थैंक सिनेपोलिस फॉर होस्टिंग अस, एंड थैंक यू वंस अगेन लेडीज एंड जेंटलमैन फॉर बीइंग सच अ वंडरफुल ऑडियंस, एंड थैंक्स टू द एंटायर टीम हियर। This is your host, Anna, signing off. Thank you once again, and tune in on May 16th. Thank you and have a wonderful evening ahead. Take care.